आ जाओ सब बाहर में, माशाल्लाह। तो ये देखें जी माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद आरिफ, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं आरिफ व्लॉगर। तो जी कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला के फजल व करम से आप सब ठीक होंगे। तो जी आज का व्लॉग शुरू करते हैं। सुबह सुबह का टाइम है जी, देखें अभी जो है ना 7 का टाइम हो रहा है सुबह। मैं अपने गुरफी में आया हूँ, पोल्ट्री फार्म में आया हूँ मैं अपने। इधर देखें जी हमारी मुर्गी अभी भी बंद है गुरफे के अंदर में, और ये हमारे मुर्गी के बच्चे, ये देखें इनको भी मैंने अभी तक बाहर में खुला नहीं किया, क्योंकि मैंने जो है ना बाहर में सफाई कर दिया है अच्छी तरह से, बुरश लगा दिया देखें पूरे को। अभी जो है ना इनके लिए पानी भी रख दिया मैंने। फिर जो है ना इनके लिए मैं खाना लेके आता हूँ, फिर इनको बाहर में खुला करते हैं। और हमारी डक्स जो है ना वो भी उस साइड में बंद है, वो देखें वो खड़ी हुई है, फिर उनको भी बाहर में खुला करते हैं। अभी जी देखें माशाल्लाह ये हैं जी हमारे मुर्गी, और मैंने जो है ना इधर पूरा क्लीन कर दिया है, बुरश लगा के सफाई कर दी है, क्योंकि सफाई लाजमी होनी चाहिए गुरफे के अंदर में जिधर आप मुर्गी रखते हैं। अभी चलते हैं इनके लिए खाना लेके आते हैं। ये देखिए ये सब एक ही जगह में जमा हो गए हैं। चलो भी अभी चल के इनके लिए खाना लेके आते हैं, फिर जो है ना इनको बाहर में खुला कर देते हैं जी। देखें जी मैं जो है ना इनके लिए ये खाना लेके आ गया अपनी मुर्गी के लिए। ये देखें इसको जो है ना मैं उधर जाली में छान लेता हूँ, क्योंकि ये दाने अलहदा हो जाते हैं। फिर ये मैं दाना जो है ना इसके अपनी मुर्गी को देता हूँ। अभी ये डाल देते हैं, फिर जो है ना इनको बाहर में खुला करते हैं। चलें जी अभी जो है ना पहले इनको बाहर में खुला कर देते हैं। आज अभी ये हैं हमारे मुर्गी, ये देखें जी खूबसूरत। अभी उसको जो है ना बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिल रहा बेचारी को, कितना दफ़ा बाहर निकलती है उसको पता नहीं है कि ये दरवाज़ा इधर है। हाँ बस देखिए जी माशाल्लाह लाल कलर, पूरा गोल्डन कलर जी मुर्गी का। और हमारे डक्स के बेबी भी साथ में आ गए हैं खाना खाने के लिए। कुछ जो है ना वो 2-3 उधर पानी में घूम रहे हैं, पूरा कर देते हैं बाहर में। आज अभी आए आए ये देखें, ये भी माहौल देखें माशाल्लाह। गोल्डन मुर्गी फार्म जी, देसी गोल्डन मिस्री सब इसमें मिक्स है। अभी जो चलते हैं जी हमारे डक्स को खुला करना है, बहुत हरा है। हाँ आप लोग क्यों शोर कर रहे हो हैं? जाओ पानी में खेलो। आ जाओ भी, आ जाओ अभी आ जाओ घर में। माशाल्लाह जी सुबह सुबह पानी ठंडा होता है, पानी में घुस गए मुर्गी और डक्स के बेबी भी, वो देखें। तो ये देखें जी मैं जो है ना दोबारा आ गया हूँ इधर। अभी और को खाना मुकम्मल करके बाहर में मुर्गी को, अभी जो है ना मैंने अभी इनका खाना बाकी है, इनको पानी भी रखते हैं। हमारे मोर और चकोर माशाल्लाह जी, चेक करें मोर और चकोर। अभी मोर जो है ना देखें कलर कैसा चेंज हो रहा है इनका।
ये देखें जी, मैंने जो है ना इनको भी पानी रख दिया। ये हमारे मुर्गी के बच्चे जो अभी तक इधर बंद किए हुए हैं हमने, क्योंकि ये अभी माशाल्लाह बड़े हो रहे हैं। इनको 15-20 दिन तक फिर जो है ना हम बाहर में निकालेंगे। ये देखें जी माशाल्लाह हमारा मोर खड़ा हुआ है। ये मैंने इसको इधर बंद कर दिया क्योंकि इसकी आँखें जो है ना ख़राब हो रही हैं। आँखों की बीमारी गर्मियों में जो है ना मोर को लग जाती है, जिससे ये अंधे हो जाते हैं बेचारे। अभी मैं ना इनके इधर अलहदा बंद करके इसको इधर दवाई दे रहा हूँ। ये इंशाल्लाह इधर सही हो जाएगा। इधर बंद किया हुआ मैंने इसको। ये देखें, ये इसकी आँख देखें, ये देखें ये माशाल्लाह। तो एक भाई पूछ रहा था कमेंट में कि ये मुर्गी का बच्चा है कि कितने का है। ये भाई हम इधर रखा हुआ है, हमारे अरबाब ने दुबई में है ये। अगर इधर दुबई की इसकी प्राइस का वो पता किया जाए तो ये जो है ना एक 20 से 25 दिरहम का एक मिलता है हमको दुबई में, क्योंकि हम पहले ख़रीद करते थे। अभी ये जो है ना ये हमारे जो मुर्गी के बच्चे हैं ये हम खुद निकलवा रहे हैं मशीन के ज़रिए। पहले हम जब ख़रीद करते थे उस वक्त जो है ना ये एक 20 दिरहम का हम एक लेते थे, इतना सा ये जैसे है ना छोटा, ये देखें इतना एक 20 दिरहम का मिल जाता है। अभी जो है ना 25 दिरहम तक आ रहा है ये इतना वाला माशाल्लाह ये। लेकिन हम इधर बेचते नहीं हैं, हमने ये रखे हुए हैं हमारे अरबाब ने। हम क्योंकि ये मशीन से निकलवा रहे हैं और रखे हुए हैं, इधर बेच नहीं रहे अभी तो फ़िलहाल नहीं बेच रहे। अगर ज़्यादा हो गए तो फिर अगर अरबाब बोलेगा तो हम बेचेंगे, लेकिन अभी नहीं बेच रहे। अभी जो है ना हम जो है ना ज़्यादा कर रहे हैं हमारी मुर्गी को। खुराक है जी, सादा सी खुराक जो हम इसको दे रहे हैं ये आप लोगों ने देखी है। ये मकई के दाने हैं, दूसरे दाने इसमें मिक्स हैं बस। ये हम इसको अपनी मुर्गी को देते हैं सादा सी खुराक। माशाल्लाह अच्छी तरह से पाल रही हैं। वैक्सीन टाइम पे दे देते हैं, दवाई भी टाइम पे दे देते हैं। बस इनकी जो है ना ख्याल रखना होता है, बस ख्याल रखेंगे तो ये इंशाल्लाह बहुत जल्द बड़े हो जाते हैं। देखिए ये जो है ना ये दवाई मैंने मोर के आँख में डाल दिया है अभी इसकी, ये इंशाल्लाह सही हो जाएगी। लेके आया उधर से। तो ये देखें जी मैंने जो है ना अंदर में भी सफाई कर दिया, बुश लगा दिया, ये देखें। और मोर चकोर और मुर्गी सबको खाना भी दे दिया, और इधर बाहर वाली मुर्गी को भी खाना दे दिया सबको माशाल्लाह। पानी भी रख दिया। तो जी मैंने जो है ना मुर्गी को खाना भी दे दिया, पानी भी दे दिया, सब कुछ कर दिया। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे इंशाल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।